कभी नहीं भूलूँगा उस राजा की कहानी जिसने साल भर में अपनी किस्मत बदल के रख दी चलो आपको भी सुनाता हूँ बहुत पहले की बात है एक देश में हर साल राजा बदलने का रिवाज था नए राजा के सिर पर ताज रखते ही साल खत्म होते ही उसे एक खतरनाक आईलैंड पर छोड़ देते एक दिन एक जवान लड़के को राजा बनाया गया तीसरे दिन उस लड़के ने उस आइलेंड को देखने की सोची पूरा आइलेंड जंगल था, हुंखार जानवरों से भरा पड़ा वहाँ पिछले राजाओं की हड़ियां बिखरी पड़ी थी जवान राजा ने फटाफट एक प्लान बनाया उसने मजदूरों को बुलाया और जंगल साफ करवा दिया धीरे धीरे उसने वहाँ एक सुंदर शेहर बसा दिया साल पूरा हुआ तो वो राजा खुशी से हांस रहा था लोगों ने पूछा इतने खुश क्यों हो भाई राजा ने कहा मैंने अपने भविश्य का प्लान तो पहले ही बना लिया था तो मैं इसी ही याद की है मैं इस आईलैंड पर मज़े से रह सकता हूँ कहानी का मतलब भविश्य के बारे में सोचो और आज से ही प्लान बनाना शुरू करो क्योंकि असली राजा तो वही है जो अपने भविश्य को अपने हाथों में ले